سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدًا عبده ورسوله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. آمين يا رب العالمين. بجاه الرحمة للعالمين، صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. محترم ناظرین و سامعین کرام، آج انشاءاللہ تعالی ہم اپنے تدبر قرآن کلاس میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر انشاءاللہ تعالی 68 سے آغاز کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. پلیز اپنے سپارے آپ نکال لیجیے تاکہ ہم سب سے پہلے روٹ ورڈ آپ کو لکھوا دیں، اس کے بعد انشاءاللہ انالیس ہوگا، اور پھر فائنلی انشاءاللہ تدبر قرآن، تفسیر قرآن بالقرآن سے اس کو سمجھیں گے. سب سے پہلے میرے محترم آ رہا ہے قالو، یہ وہی ہے قالا، اوریجنلی ہے قا والا، قاف واو لام، ٹھیک. ادعو یہ فعل امر آ گیا، اس کا ماضی ہے دعا یدعو، یہ بھی ہے دعا و، دال عین اور واو دعاوا، بیکوز مدارے سے ہم دیکھیں گے تو یہ درو اگر آ رہا ہے تو الف اوریجنلی واو ہے، تو دعاوا، ٹھیک. لنا یہ جا حرف جر و مجرور، رب کا ہم رب لکھ چکے ہیں، رب با اصل میں را با با، اس کا روٹ ورڈ ہے را با با، لے چکے ہیں سورہ فاتحہ میں، الحمدللہ آپ نے لکھ لیا ہے. اس کے بعد یبین، یبین جو ہے یہ میرے محترم اس کا روٹ ورڈ ہے بانا یبینو، بانا تو یبینو یا آ گیا تو یہ ہو گیا با یا نون. یبین کا روٹ ورڈ ہے، بتائیں یبین کیسے بنا، یہ الگ ہے، یہ فعلہ کے وزن پہ چلا گیا. بہرحال اس کا مجرد ہے با یا نون، با یا نا، ٹھیک. لنا پھر اگین جار و مجرور، ما اس میں استفہام، ہی پروناؤن، اگین آ گیا قالا، یہ بھی اوریجنلی ہے قوالا، انہو حرف توکید یقولو، پھر یہ آ گیا یقولو، یہ بھی ہے اس کا روٹ ورڈ قوالا، ٹھیک. انہا حرف تاکید بقرتن، اس کا روٹ ورڈ ہم لے چکے ہیں با قاف را با قارا، ٹھیک.
لا فارض. اها فارض اسك روت ورد هي فارضاد فارضا تین حرفی اور اس کے بعد ہے بکرن یہ ہے با کا را با کا را جی اس کے بعد ہے عوانن عوانن اس کا روٹ ورڈ ہے عانا یعونو عانا یعونو तो इसका वर्ड हो गया बिकॉज वाव आ गया तो ये है आ वा न आइन वा और नून ये इसका रूट वर्ड है बताएंगे इसका मतलब इशारा बेफिक्र रहिए बैना हर्व है जालिका इसमें इशारा है फफ आलू ये फिर आ गया फेल तो इसका रूट वर्ड है फा आला ये इसका रूट वर्ड है मेरे मोहतरम माँ मौसूला है और फिर तुमरून फाइनली इसका रूट वर्ड है आ मा रा ये तो फेल मुदारे बताएंगे आपको मगर इसका रूट वर्ड है माजी का आ मा रा ये महमूजुल फा है फेल महमूज है हमजा आ रहा है मगर फा कल में तो कहलाएगा महजू महमूजुल फा कलमा हमजा है ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह ये मुकम्मल आपके रूट वर्ड इस मुबारक लफ्ज आयत में जो थे वो आपको बयान कर दिए अब आइए मेरे मोहतरम इंशाल्लाह आराम आराम से अरबिक एनालिसिस इसका करते हैं इंशाल्लाह ताला कालू फेल माजी फेलमा उन सब ने कहा कालू फेल माजी है जी مبنی على الضم یہ دیکھیں قالو لام پہ پیش آ گیا اس کو کہیں گے مبنی على الضم مبنی على الضم پیش کے ساتھ مبنی کیوں لاتصالہ بواو الجماعہ واو الجماعہ کے ساتھ جو آ رہا ہے اسنی ہو جائے گا مبنی على الضم اصل حرف وہی ہے نا قالا تو لام پر ہی آئے گا نا اعراب لام پہ اعراب آئے گا واو پہ نہیں हम देखेंगे ना ओरिजिनल वर्ब क्या है कहां वर्ब मुकम्मल हो रहा है वहां से इराब को उठाएंगे तो यहां काल लाम है मगर पेश क्यों आ रहा है बिकॉज ये मुत्तसिल है वाउल जमा से अच्छा कालू फेल माजी और वाव उसका फाइल है वाव वाव कालू उन सब ने कहा ये उसका फाइल है ठीक बताया था आपको ये फेल लाजिम है फेल की कई किस्में बताएं आपको एक फेल की तकसीम है जमाने के हवाले से الفعل من حيث الفعل تقسيمه من حيث الزمان जमाने के हैसियत से फेल माजी जो जमाने माजी में किए जाए फेल मुदारिअ जो अभी حال و مستقبل میں کا زمانہ بتائے اور امر فعل وہ ہے جو حال کا زمانہ بتاتا ہے ٹھیک اچھا یہ ایک تقسیم تھی زمانے کے حوالے سے ایک ہم نے فعل کی تقسیم کی تھی ہم نے پڑھا ہے الحمدللہ مبنی للمعلوم اور مبنی للمجهول یہ الگ تقسیم تھی جی معلوم میں فاعل ہوتا ہے مجھول میں نائب الفائل ہوتا ہے ایک اور تقسیم ہے فعل کے اور وہ کیا ہے جی اور وہ ہے جو ابھی الحمدللہ آپ نے لی ہے مجرد اور مزید مگر یہ کس کے حوالے سے یہ صرف کے حوالے سے یہ نحو نہیں ہے یہ صرف ہے جس سے آپ سیکھتے ہیں کنسٹرکشن تو صرف کے حوالے سے فعل ایک مجرد ہوتا ہے یعنی جس کے تین اوریجنل لیٹرز ہوتے ہیں اور ایک ہوتا ہے مزید جس میں ہم اس اوریجنل تین لیٹر میں اضافہ کرتے ہیں کچھ لیٹرز کا وہ کہلاتا ہے مزید ایک اور تقسیم ہے میرے محترم جو آج آپ کل قبل کا بتا رہا ہوں ایک ہوتا ہے فعل لازم ایک ہوتا ہے فعل متعدی
फेर लाजिम होता है जो अपने फाइल पर इक्तफा करता है और मुकम्मल मीनिंग देता है। सपोज जैसे आप कहेंगे दहिका अल वलदू, लड़का हंसा, ठीक, द कंप्लीट मीनिंग, मफरूल बही की लाने की जरूरत नहीं है साहब। ये फेल लाजिम कहलाता है जो फाइल पर इक्तफा करे और मीनिंग मुकम्मल हो। मुतअद्दी क्या है? मुतअद्दी लाजिम के ऑपोजिट, मुतअद्दी क्या है? जो मफरूल बही जिसको चाहिए होता है, जिसको मफरूल बही चाहिए होता है, उसके बगैर वो अनकम्प्लीट मीनिंग देता है। काला फेल लाजिम है, फेल लाजिम है, अगर फाइल आ गया काफी है, खत्म। ये तो हम बताना चाह रहे हैं ना कि किसी ने कुछ कहा है, खत्म। किसने कहा? फला ने कहा, काला खालिदुन, ओके, इनफ। अब क्या कहा है वो अलग बात, उसकी जरूरत नहीं है, उसके लिए अलग वर्ब लाना पड़ेगा, अलग जुमला बताना पड़ेगा। तो काला फेल लाजिम है। क्यों आपको डिटेल बताई? बिकॉज वाव आ गए ना, कालू फाइल आ गए, अब बात मुकम्मल हो गई, खलास। अब दूसरा जुमला, उद्रू फेल अमर, उद्रू फेल अमर है जी, और यहां असल में जी यहां ओरिजिनली है उद्रू है, उद्रू, तो ये क्या है? ये भी मबनी है जी अला हस्फी हरफिल इल्ला, ठीक। तो उद्रू फेल अमर है और इसका फाइल हमेशा फेल अमर का कौन होता है? मुखातब। उद्रू अंत यानी या मूसा, उद्रू या मूसा, तो मूसा फाइल है जो महजूब है। हमेशा याद रखिए फेल अमर के बाद फाइल कभी नहीं आता, वो मुस्ततिर होता है, हेडिंग होता है, चुपव्वा होता है। हमेशा फेल अमर के बाद मफरूल बिही आता है डायरेक्ट, मुखातब, मुखातब ही फाइल होता है। तो उद्रू फेल अमर फाइल अंत यानी या मूसा अलैहिस्सलाम, ठीक। उद्रू लना ये जारु मजरूर, जारु लाम हरफ़ जर और ना उसका मजरूर, जारु मजरूर मफरूल भी के खाने में आ गया। लना मफरूल भी अव्वल, जारु मजरूर फी महल नसब, नसब के मोहल्ले में आ रहा है, मफरूल भी अव्वल। रब्बका मेरे मोहतम, रब्बका, रब्ब मुदाफ जी, मफरूल भी थानी है, रब्ब मुदा, रब्बा जबर आ रहा है, देखे उद्रू लना रब्बा, तो रब्बा मफरूल भी है, वहुआ मुदाफ, मुदाफ भी है, और काफ जो है मुदाफ इले के खाने में आ रहा है, तो ये दूसरा मफरूल भी हो गया, ठीक। अब देखिए आ रहा है युबैन, ये नई बात है आपके लिए, युबैन, युबैन पे जज़्म आ रहा है। तो साहब इससे पहले अलामत जज़्म तो नहीं है, हमने लीन अलामत जज़्म या तो ला अन्नाहिया होगी, है ना, या लम, या फिर लामुल अमर जी, या फिर मेरे मोहतरम इनमें से तो कोई नहीं है। लम, लम्मा, लामुल अमर, ला अन्नाहिया, सेकंड बुक में हमने लिया है, ये चार हुरूफ हैं, अगर फेल मुदारे से पहले आते हैं जज़्म लगाते हैं साहब। तो यहां तो उन चारों में से कोई नहीं आ रहा, फिर जज़्म की वजह क्या है जी? हाँ, युबैन जज़्म आ गया ना साहब, क्यों आ रहा है? इसको कहते हैं फेल मुदारिउन वक़ा जवाबन लितलब। जब फेल मुदारे जवाब तलब की शक्ल में आता है, तो तलब यहां क्या है? उद्रू, उद्रू ये फेल तलब है, युबैन ये जवाब तलब है। इसने यहां युबैन फेल मुदारे मज़्ज़ूम
फेल मुदारे मज़ूम है, क्यों? लिअन्नहु वक़ा जवाबन लित्तलब, इसने कि वो जवाब तलब के खाने में आ रहा है। तो ये पांचवा रीजन है जज़्म का अरबी जुबान में जी, पांच रीजन होते हैं, चार हुरूफ हैं और एक महल वकू है, ये महल वकू है। ठीक, तो युबय्यिन फेल मुदारे मज़ूम है। ठीक, अच्छा अब उसका मेरे मोहतरम फाइल कहाँ है? युबय्यिन हुआ जी, युबय्यिन हुआ, हुआ ये फाइल है, युबय्यिन का फाइल हुआ है जो जा रहा है अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल की तरफ, वो बयान करें हमारे लिए बयान जी। हुआ तो फाइल हुआ है जो जा रहा है अल्लाह ताला की तरफ। फिर मेरे मोहतरम लना आ गया, लना वही जार मजरूर मफरूल भी के खाने में, الجار والمجرور في محل نصب مفعول به। ठीक, अब देखिए मेरे मोहतरम, मा ये इसम इस्तफहाम है जी, मा इसम इस्तफहाम है, और हिया जी हिया, अब ये मा हिया, मा इसम इस्तफहाम जो होता है मेरे मोहतरम देखना पड़ता है कि ये माँ जवाब क्या, जब कहते हैं माँ हिया वो क्या है, तो आप कहेंगे हिया बकारतुन, हिया बकारतुन। ठीक, तो इसका मतलब ये हुआ मेरे मोहतरम, हिया बकारतुन, बकारतुन खबर है, तो हम पूछ रहे हैं इसके बारे में, तो माँ इसमें इस्तफहाम है, ये क्या है? फी महल रफ़ खबर, ये खबर के मुहल में आ रहा है, खबर मुकद्दम है। हिया जो है इसमें दमीर है, और दमीर है मबनी अल फतह है, और ये मुब्तदा मुअख्खर आ रहा है। जब आप उसको उठाते हैं ना, जैसे आप कहते हैं मा बिका, क्या हो गया है आपको, तो आप कहेंगे बी मरदुन, तो माँ जो है ये बकायदा ये मुब्तदा है, मुअख्खर जो मुकद्दम हो गया। तो जैसे आप कहते हैं माँ इस्मुका, माँ इस्मुका, आप कहते हैं इस्मी मुहम्मदुन, तो सवाल था क्या नाम है आपका, तो मुहम्मदुन ये माँ को खोल रहा है, तो ये मुहम्मदुन ये खबर है मेरे मोहतरम। बहरहाल तो माँ लिख लीजिए आप, माँ इसमें इस्तफहाम है जी, फी महल रफ़ी खबर, खबर है मुकद्दम, और हिया जो है ये प्रोनाउन है मबनी अलल फतह, फी महल रफ़ मुब्तदा मुअख्खर, ये अलग जुमला है जी। लना तक मुकम्मल जुमला हो गया, मफरूल बिही का खाना मुकम्मल हो गया, अब माहिया ये जुमला इस्मिया है, खबर और मुब्तदा। ठीक, अच्छा आगे चलिए, अभी मुकम्मल हो गई बात। फरमाया काला, काला फेले माजी मबनी अलल फतह, फाइल कहाँ है? अल्लाह ताला, अल्लाह अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ना साहब, तो यहाँ फाइल वही दमीर मुस्ततिर तकदीरुहु अल्लाह, قال الله, अल्लाह फाइल है। इन, ये देखिए इन हर्फ तौकीद व नस्ब, बताया था आपको जुमला इस्मिया में पुख्तगी पैदा करने के लिए, स्ट्रेस देने के लिए इन लाते हैं, और जब इन लाते हैं तो वो तब्दीली करता है मेरे मोहतरम, वो मुब्तदा पे जबर लगा देता है जी। तो यहाँ इन्ना हु जो है ये इस्मु इन्ना है जी, असल में इन्नल्लाह है ना, इन्नल्लाह, तो अल्लाह तक मुबारक नाम, और उसकी जगह प्रोनाउन लिया है,
तो इन हरफ तौकीद व नसब और हु जो है इस्म इन, यकीनन उसका इस्म है, मगर कहेंगे हु मबनीयुन अला दम फी महल नसब इस्म इन, इस्म इन नसब की हालत में आता है तो हम कहेंगे मबनी अला दम है, मगर मुहल जो है इस्म फी महल नसब इस्म इन, ठीक इस्म इन आ गया। अब खबर उन क्या है बताएंगे आप, रुक जाइए। يقول فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره إنها فعل مضارع يقول يقول ये فعل مضارع हो गया। इसका फाइल कहाँ है जी, हर फेल का फाइल जरूर तलाश कीजिए, अगर फेल है वो माजी हो वो मुदार हो वो अमर हो, फाइल जरूर बताना होता है साहब, याद रखिए। तो यकूलु ये फेल मुदारे है, फाइल कहाँ है अगेन अल्लाह ताला, यकूलुल्लाहु जी, यहां भी फाइल अल्लाह ताला है, अल्लाहु जी यकूलुल्लाहु, ठीक। इन्नहा इन्न फिर आ गया हर्फ तौकीद व नसब और हा वो देख इस्म इन्न हो गया, इस्म इन्न वही हा मबनी ضمير مبني على السكون मगर في محل نصب اسم ان, اسم ان نصب के मोहल्ले में आता है, तभी देखिए आ गया बकरतन ये खबर इन्न मरफू की शक्ल में आ रहे हैं, जैसे इन अल्लाह غفور खबर इन हमेशा मरफू होता है, तो बकरतन खबर इन मरफू बिद्दमत الظاهره على اخره, ठीक है साहब। अभी पहला इन का खबर बाकी, रुक जाइए जी, ये दूसरा ये इन्नहा का तो खबर आ गया राय बाबा, हाँ दूसरी इन्न उसका हा इस्म इन्न है, बकरतुन खबर इन्न, अभी पहला खबर बाकी रुक जाइए ठीक। ला हाँ ला फारिदन, ये देखिए ये ला ला अन्नाफिया है मेरे मोहतरम, ला अन्नाफिया है ठीक है, ये इसमें तब्दीली नहीं करती अल्हम्दुलिल्लाह। ला फारिदन, फारिदन जो है मेरे मोहतरम जी जी, ये बकरतुन की सिफत है, बकरतुन मौसूफ है और फारिदन उसकी सिफत, गाय की बात हुई ना, बकरतुन ला फारिदन जी जी ला फारिदन। अब आप यहां बताएंगे आपको ये कि हाँ ला फारिदतुन क्यों नहीं कहा है ना, बकरतुन मुअन्नस है ठीक है साहब, तो सिफत मौसूफ जैसे होती है तो यहां फारिदुन क्यों कहा, फारिदतुन क्यों नहीं कहा, मुअन्नस की शक्ल में क्यों नहीं आया, ठीक है रुक जाते बताएंगे इंशाल्लाह। फारिदुन ये मौसूफ है, सिफत है बकरतुन की ठीक, और उसके बाद वाव हर्फ अतफ है, ला हर्फ नाफिया है अगेन, और बिखरुन ये बिखरुन जो है मेरे मोहतरम ये भी बकायदा सिफत है जी, किसकी बकरतुन की, ये उसकी सिफत है, दो सिफत हो गई मेरे मोहतरम। कुछ का ख्याल यही है, कुछ लोगों ने कहा कि नहीं साहब बकरतुन ये खबर अव्वल, फारिदुन खबर थानी, बिकरुन खबर थालिथ, उसके बाद अवानुन को भी खबर बनाते हैं खबर राबे मेरे मोहतरम जी, और बैन ज़ालिका जार व मजरूर को भी खबर खामिस बनाते हैं, ये भी एक कौल है मेरे मोहतरम जी जी जी, अरबी लुगत में भी बकायदा, अरबी ग्रामर में भी, एराब में भी, मैंने बताया था आपको दो मुख्तलिफ
स्कूल ऑफ थॉट है मेरे मोहतरम, अलग अलग, एक कूफा का है एक बसरा का है मेरे मोहतरम, दोनों हमदुल्ला इराक के दो शहर हैं हमदुल्ला, एक कूफा एक अलबसरा। ये तमाम अरबी लगत के उलूम और फ़नून वहीं से निकले हैं, तमाम तफसीर इल्मुल हदीस इल्मुल फिका तमाम दीन उलूम इराक से निकले हैं मेरे मोहतरम, इराक से। जी जी, हमारा अजीम मुल्क है मेरे मोहतरम, जहां से तमाम उलमा बिलोंग करते हैं। बहरहाल तो मेरे मोहतरम ये कहने में फायदा ये है, खबर कहने में मेरे मोहतरम फायदा ये खबर कहने में जी, कि हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर इसको हम सिफत कहेंगे तो बैन दालिका मेरे मोहतरम, बैन दालिका को हम सिफत कैसे करार दे सकते हैं, मगर जार मजरूर की शक्ल में हो सकता है। अच्छा, अब यहां देखिए, फारिदन खबरुन सानिन, ठीक, बिकरुन खबरुन सालिसन, अवानुन ये खबर राबे आ गया, बैना हर्फ जर, जालिका इसमें इशारा मजरूर है बैना से, और जार मजरूर यकीनन दोनों मिलकर खबर खामिस बन रहे हैं। अब मेरे मोहतरम समझिए, यकूलू का जो जुमला है, काल इन्नहु यकूलू इन्नहा बकरतुन, अखीर तक तो हम कहेंगे जुम व जुमलतु यकूलू फी महल रफ़ी खबर इन, यकूलू का जो जुमला है मेरे मोहतरम, मुकम्मल जुमला बैन ज़ालिका तक, ये मुकम्मल जुमला यहां होता है ना आकर, जी जी ये जुमला यहां मुकम्मल होता है आकर, तो जुमलत यकूलू मेरे मोहतरम ये मुकम्मल जो है ये है फी महल रफ़ खबर इन, इन के रफ़ा का खाने में आ रहे हैं, ठीक मेरे मोहतरम। अब यहां फा, ये फाय इस्तेनाफ है जी, नया जुमला शुरू हो रहा है, फा इस्तेनाफ, इफ आलू ये फेल अमर है मेरे मोहतरम, फेल अमर वही फेल अमर है, और मेरे मोहतरम मुतफाइल दमीर मुस्ततिर है, तकदीरु अंतुम आप सब, इफ़ालु अंतुम, अंतुम जो है वो फाइल है, आप सब अंतुम ये फाइल है, ठीक, इफ़ालु अंतुम, ठीक। माँ जो है मेरे मोहतरम, माँ इसम मौसूल है, बिमाना अल्लज़ी, बिमाना अल्लज़ी इस्म मौसूल मबनी अला सुकून फी महल नस्ब मफ़ऊल बिही, माँ जो है इस्म मौसूल ये मफ़ऊल बिही के खाने में आ रहा है महल नस्ब, ठीक मेरे मोहतरम, ठीक मफ़ऊल बिही हो गया। अब तुमरून मेरे मोहतरम, तुमरून ये देखिए ये मबनी मजहूल आ गया है, तुमरून फेल मुदार मबनी लिल मजहूल, जी तुमरून मबनी मजहूल है, फेल मुदार मबनी मजहूल है, और अलामत रफा क्या है, सबूत नून वाव जो है, वाव जो है ये इसकी अलामत है, नून माजरत नून जो है ये इसकी अलामत रफा है, अफाल खमसा होने के नाते मेरे मोहतरम, जी अफाल खमसा होने के नाते, ठीक। और वाव क्या है, नाइबुल फाइल, वाव नाइबुल फाइल कहलाएगा मेरे मोहतरम यकीनन, बिकॉज ये मबनी लिल मजहूल है, ठीक। ये अल्हम्दुलिल्लाह इसका मुकम्मल
एराब हुआ। अब आइए मेरे मोहतरम शुरू करते हैं तदब्बुर कुरान और तफसीर कुरान बिल कुरान से। आयत नंबर 67 में बताया था आपको कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल पहले वाकया बयान फरमा रहे हैं, बाद में अल्लाह ताला रीजन बताएंगे कि क्यों उनसे कहा गया था कि आप गाय ज़िबा करें, क्यों कहा गया था, वो बाद में आएगा मेरे मोहतरम। ये भी देखिए, भी एक उसलूब तखातुब है कि वाकया पहले बयान किया जाए दिलचस्पी पैदा करने के लिए, बाद में रीजन बताया जाए, ये भी हो सकता है। जी जी, आप देखिए जनाब जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकया एक ख्वाब से शुरू हुआ, ख्वाब से, और फिर ख्वाब की ताबीर करते करते मेरे मोहतरम बात कहां से कहां तक पहुंच गई। तो जब यहां मेरे मोहतरम जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि अल्लाह ताला आपको हुक्म देते हैं कि आप गाय ज़िबह करें, तो उन्होंने कहा कि आप माज़ अल्लाह आप क्या हमारे साथ कर रहे हैं, जी हमें दिल आजारी कर रहे हैं। बताया था आपको हजा का मतलब है दिल तोड़ना, दिल आजारी करना, एहतियात करना है मेरे मोहतरम। ठीक, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया था कि मैं अल्लाह ताला की पनाह में आता हूँ, माज़ अल्लाह के मैं बेइल्म लोगों में शुमार हो जाऊं, ऐसा नहीं है। ठीक, जाहिलों में नहीं, माज अल्लाह, एहतियात, अल्लाह के नबी की बात हो रही है। अब मेरे मोहतरम कौम ने, अब मेरे मोहतरम कौम अब एक और तरीका इख्तियार करेगी, उससे हमें बहुत कुछ मिलने समझने को और सीखने को मिलेगा। उनसे कहा गया कि आप गाय ज़िबा करें। मेरे मोहतरम आपको बताया अल्हम्दुलिल्लाह इस दुनिया में अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक नाम रखा है। मेरे मोहतरम हर चीज़ का एक नाम है, उसका मुसम्मा एक मुसम्मा है और उसका एक इसम है। जी दोनों चीज़ें इसम सबको बताया गया मेरे मोहतरम। क्यों हर चीज का नाम रखा गया? ताकि कम्युनिकेशन करने में आसानी हो। अगर मैं कोई सब्जी खरीदना चाहता हूं तो मैं उस सब्जी का नाम जानूंगा तभी तो खरीदूंगा ना साहब। बेचने वाला भी जब जानेगा कि साहब इस सब्जी का ये नाम है तो जब मैं उससे कहूंगा मुझे फना सब्जी दीजिए, वो सब्जी उठा के मुझे दे देगा। अल्लाह का करम है, अल्लाह का इनाम है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने तमाम मुसम्मयात के अस्मा नाम भी बताए। जी और जिन जो नई चीजें इजादात होती चली जाती हैं इंसानी मुआशरा, उनका कोई ना कोई नाम देता चला जाता है। ठीक है, टेलीविजन आया तो कह दिए कि साहब ये टेलीविजन है, अच्छा साहब मान लिया। टेलीग्राम, इसका नाम टेलीग्राम है, जी अच्छा साहब। ठीक, इसका नाम फोन है, जी अच्छा साहब। ये मोबाइल फोन है, ये मोबाइल फोन नहीं है, ठीक है सर। गाड़ी आए तो उसका नाम गाड़ी है, सैयारा है जी। तो मेरे मोहतरम ये इंसानी मुआशरा यूं ही चलता रहा है, मगर बहुत सारे नाम, बहुत सारी चीजों के नाम अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने किताब इलाही में बयान फरमा दिए। बेशुमार तमाम जरूरियात की चीजों के नाम अल्लाह ताला ने कुरान में बयान कर दिए हैं। जी जी, कौन सी चीज है जो कुरान में नहीं बयान की गई? तो मेरे मोहतरम जब कहा गया था उनसे कि आप गाय ज़िबा कर दीजिए, तो साहब गाय का मतलब कॉमन है, क्लियर है उनके लिए भी और जनाबी मूसा अलैहिस्सलाम के लिए भी। क्लियर, अगर आपने फरमाया गाय तो साहब गाय का मफहूम
उसकी एक तस्वीर बन जाती है जहन में और सबको बता के साहब ये गाय है तो ज़िबा कर लेते ना मेरे मोहतरम। यहां अल्लाह ताला इंसान की एक फितरत को नुमाया करना चाहते हैं। जी बताऊंगा, भी रुक जाइए, शुरू करते हैं। कौम ने कहा, कालू कहने लगे वो सब, उद्रू लना, आप दुआ मांगिए, उद्रू अल्लाह यानी आप अल्लाह से दुआ मांगिए, लना हमारे लिए, रब्बका वही रब्बका, उद्रू रब्बका लना, उद्रू अंता रब्बका लना। यहां मेरे मोहतरम एक लफ्ज है, उद्रू दुआ मांगिए, दआ यद्रू, इसका क्या मतलब है मेरे मोहतरम? इस लफ्ज के हवाले से थोड़ा सा कंफ्यूज हमें किया गया मेरे मोहतरम। अद्दुआ हुवल इबादा, जहां भी कुरान में दुआ का मतलब आया है उसका मतलब है इबादत करना, उसका मतलब पुकारना नहीं है। हमारे कुछ मुसलमानों ने इसरार किया कि दुआ का मतलब पुकारना है और फिर ये साबित किया जो गैरुल्लाह को पुकारते हैं वो काफिर हैं, मुशरिक हैं, वाजिबुल कत्ल हैं। हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह अगर दुआ का मतलब अगर इबादत लेते तो पुकारना उससे हट जाता। और कुरान करीम ने बकायदा पुकारने के लिए अलग लफ्ज इस्तेमाल किया है, बताऊंगा आपको इंशा ताला भी। पहले मेरे मोहतरम दुआ के दलाइल देखते हैं, आइए कुरान करीम की तरफ आते हैं मेरे मोहतरम। बेशुमार आयात कुरान करीम की, मगर हम यहां आते हैं मेरे मोहतरम सूरे, यस चलिए, आयत अल्हम्दुलिल्लाह आ गई हमारे सामने, यह आयत नंबर है 108 अल अनाम 6 की 108, और आयत आप निकालते चले जाइएगा। फरमाया वला तसुब्बुल्लज़ीना यद्रून मिन दूनिल्लाह, और उनको मत गाली दीजिए जो इबादत करते हैं अल्लाह ताला के अलावा किसी की। यद्रून इबादत करते हैं मेरे मोहतरम, पुकारते नहीं। जी आगे चलिए मेरे मोहतरम, बेशुमार आयात अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अब हम आते हैं मेरे मोहतरम सूरे, हम आते हैं मेरे मोहतरम सूरे अल आराफ की तरफ, सूरे अल आराफ की तरफ आते हैं जहां बेशुमार वाज़े आयतें हमारे सामने आएंगी। ये देखिए, यहां देखिए, ये देखिए आयत नंबर है 194 अल आराफ की, खोल लीजिए, अल आराफ 7 है और आयत नंबर है 194। फरमाया इन्नल्लज़ीन तद्रून मिन दूनिल्लाह, बेशक जिनके आप इबादत करते हो अल्लाह ताला को छोड़कर, इबादुन अम्सालुकुम, वो बंदे हैं आपके मानिंद। तमाम कुरान की आयात मेरे मोहतरम इसी बात की दलालत देती हैं कि दुआ का मतलब इबादत करना है, पुकारना नहीं है। ना दुआ के यकीनन मेरे मोहतरम एक से ज्यादा मीनिंग है, माना हमने बिल्कुल, एक दुआ का मतलब इबादत करना,
एक दआ का मतलब दावत देना, जी जी दावत देना दीन की तरफ लोगों को, लोगों को तलकीन करना कुछ दीन की बातों को, वो भी दावत है, कोई शक नहीं। मगर दआ का मतलब पुकारना ये नहीं है मेरे मोहतरम, ये जबरदस्ती मीनिंग उठाया गया पूरे कुरानी आयात का मेरे मोहतरम। जहां जहां अल्लाह ताला ने तस्किरा फरमाया उसको उन्होंने कहा कि सब जो पुकारते हैं, हालांकि सबको पता है मेरे मोहतरम कौन कौन किसको पुकारता है। मेरे मोहतरम इंसान उसी को पुकारता है जिसकी वो इबादत कर रहा होता है, जी मदद के लिए उसी को पुकारेगा। तो पूरे कुरान में जहां भी तदरूना यदरूना आता है उससे मुराद इबादत करना है, पुकारना नहीं है। मगर कुछ मुसलमानों ने इसरार किया कि इसका मतलब पुकारना है, फिर उन्होंने साबित किया कि देखिए साहब ये मुसलमान गैरुल्लाह को पुकारते हैं तो ये मुशरिक हुए, काफिर हुए, वाजिबुल कत्ल हुए। उन्होंने तमाम आयात को ट्विस्ट कर दिया मेरे मोहतरम। जो आयात अल्लाह ताला ने काफिरों के लिए बयान करी उन आयात को हमारे कुछ मुसलमान मुसलमानों के लिए, मुसलमानों पे उनको फिट करना शुरू कर दिया। इसने एहतियात करिए मेरे मोहतरम, जी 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 एहतियात कीजिए। आप तमाम आयात को निकालते चले जाइए और मुझसे पूछिए इंशाअल्लाह ताला खैर के साथ भी बताऊंगा आपको, आप देख लीजिए तमाम आयात का सियाक व सबाक। उन लोग गुफ्तगोरी जो काफिर हैं, मुसलमान कहां से आ गए बीच में साहब, सियाक व सबाक तो पढ़ लीजिए। मुनकिन हक का तस्किरा हो रहा है, काफिरों का तस्किरा हो रहा है, वहां हमारे मुसलमान मुसलमानों को बीच में ले आते हैं। अरे साहब कहां से मुसलमानों को बीच में ला रहे हैं आप। मगर बहरहाल ये तरीका रहा है हमेशा मेरे मोहतरम, आसान है टूस करना कुरान करीम की आयत को, जी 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 अपनी मर्जी का मीनिंग उसको दे देना, अपनी मर्जी की इंटरप्रिटेशन उसके कर लेना आसान है, कोई मुश्किल नहीं, इजाजत भी है जो चाहे करें जी। मगर ये यकीनन बहुत बड़ी जुरत होती है। अच्छा अच्छा साहब अब आइए मेरे मोहतरम, अब आइए देखते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या क्या फरमाया है पुकारने के बारे में, क्या फरमाया मैंने साहब देख लेते हैं पुकारने के बारे में क्या फरमाया। ये देखिए सूरे अल्हम्दुलिल्लाह सूरे अल-अंबिया अलैहिमुस्सलाम आयत नंबर है अल-अंबिया 21 है और आयत नंबर 76 पढ़ लीजिए। फरमाया वनूहन इज नादा, नूह सलाम ने जब पुकारा, ये है नादा का मतलब पुकारा, दआ तो नहीं कहा ना, ये देखिए दआ नहीं कहा नादा पुकारा। हमने भी आपको सिखाया एक हर्फ निदा या एक है मुनादा जिसको पुकारा जाए कुरान में। वनूहन इज नादा, ये नादा ये है पुकारना साहब, दआ नहीं फरमाया। यहां भी देख लीजिए और मेरे मोहतरम और भी आयात हैं इसमें कोई शक नहीं, और वो आयत अल्हम्दुलिल्लाह जिसको हम लोग और आप आयत करीमा कहते हैं मेरे मोहतरम, आयत नंबर 87 है मेरे मोहतरम अल-अंबिया की ही, वहां भी फरमाया और उससे पहले 83 है वो अय्यूब इज नादा रब्बहू, अय्यूब अलैहिस्सलाम जब उन्होंने पुकारा अपने रब्बे ज़ुल जलाल को, फिर जनाब यूनुस अलैहिस्सलाम फनादा फिज़्ज़ुलुमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। और भी शुमार आयात मेरे मोहतरम। नादा का मतलब है पुकारना, दआ का मतलब पुकारना कहां से उठा लिया गया,
सिर्फ मेरे मोहतरम मुसलमानों को मुशरिक और काफिर और वाजिबुल कत्ल करार देने के लिए कुरान की आयात को बदला गया है जी। जिसको पूछो अरे साहब पढ़ तो लीजिए कुरान, पुकारने का मतलब नादा है, दुआ का मतलब नहीं है ना। अगर कुरान करीम में आता उद्रूनी अस्सजिब लकुम, उद्रूनी का मतलब मेरी इबादत कीजिए, मुझे पुकारी नहीं, उद्रूनी मेरी इबादत कीजिए, अस्सजिब लकुम मैं आपकी हर बात को पूरा करता चला जाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। तमाम आयात मेरे मोहतरम, पुकारना नादा है, ठीक है साहब। अच्छा अब यहां आप कह सकते हैं कि यहां क्या मतलब है साहब जी, उद्रू लना रब्बका, उद्रू लना रब्बका, तो मेरे मोहतरम यहां क्या कहेंगे, यहां दुआ मांगिए हमारे लिए अपने रब से। देखा आपने, यहां यकीनन उद्रू का मतलब मेरे मोहतरम सियाक व सबाक के मुताबिक उठाना पड़ेगा। यहां हम नहीं कह सकते इबादत कीजिए जी, न दुआ मांगिए न, यहां हम उठाएंगे इसका मतलब होगा मेरे मोहतरम जिसको हम कहते हैं मिन लवाज़िम الفعل, फ़िल के जब आप किसी को पुकारते हैं मेरे मोहतरम, जब आप किसी को पुकारते हैं, जब आप किसी को बुलाते हैं जी, तो लवाज़िम الفعل में से क्या है, जब आप किसी की इबादत करते हैं, असल मफ़हूम ये है दआ बिमाना आबादा। अच्छा अब इबादत के लवाजिमात में से क्या है कि उन्हीं से ही सवाल करना। तो यहां मेरे मोहतरम यहां मतलब है उद्रू यानी इस अल्लाना, आप सवाल करिए अपने रब्बिजुल जलाल से जी, सवाल करें उनसे, वजाहत तलब कीजिए उनसे, सवाल कीजिए, सवाल कीजिए उनसे। अच्छा क्या सवाल करना, ये सवाल आ गया देखिए, युबय्यिन वो बयान कर दें, अल्लाह ताला बयान कर दें। देखिए मेरे मोहतरम यहां ये आपको बताया था बाना, ये इसका वर्ब है बाना बिमाना ज़हरा जी, ज़हरा ज़हूरन कामिलन, कामिल ज़हूर के साथ किसी चीज का सामने आ जाना, तभी हम कहते हैं नैयर ताबा, तभी कुरान में आता है अल किताबुल मुबीन, नैयर ताबा किताब, आयातिन बैनात रोशन, नैयर दलाइल, ये वही है बाना। अब बाना को हम लेके गए फेले बाब फाला पे, वो हो गया बैना, फाला बैना यानी कसदन इरादतन किसी बात को बयान करना और जाहिर करना, ये उसका मुदारे है मेरे मोहतरम। युबय्यिन अल्लाह ताला वाज़े कसदन इरादतन वाज़े करें हमारे लिए जी, युबय्यिलना वाज़े करें हमारे लिए, और कसदन विरादतन वाज़े करें माहिया वो क्या है, हिया वो क्या है। तो साहब वो तो बता दिया था इन्नल बक इज़बहू बकरा, बता दिया कि साहब गाय ज़बह कीजिए, अब गाय के बारे में पूछ रहे हैं कि वो क्या है। देखा आपने, अब हिया का मतलब ये मेरे मोहतरम यहां क्या है, ये नहीं कह रहे कि वो क्या है, बल्कि वो ये सवाल कर रहे हैं कि वो कैसी होगी, कैसी होगी जी, क्या है वो यानी वो कैसे होगी, क्या उसके सिफात हैं, क्या उसके औसाफ हैं,
हालांकि इसकी जरूरत नहीं थी मेरे मोहतरम, जब कह दिया गया इज़बहु बकरा काफी था, इक्तफा कर लेते। मगर ये इंसानी मिजाज बयान किया जा रहा है, बहुत बड़ी बात आ रही, बताऊंगा आपको जी इंशाअल्लाह जी। अच्छा साहब, उन्होंने सवाल कर लिया कि क्या है वो, उद्रू सवाल करिए अपने रब्बे जुल जलाल से हमारे लिए कि वो बयान कर दें हमारे लिए कि वो गाय कैसी होगी। अल्लाहु अकबर, ठीक है। काल जवाब आया मेरे मोहतरम, अब एक मारिफत की बात यहां आपसे है मेरे मोहतरम। देखिए कौम को पता है, क्या पता है जी? कौम को पता है मेरे मोहतरम कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल से डायरेक्ट मुखातब नहीं किए जा सकता, ना डायरेक्ट मुखातब नहीं कर सकते मेरे मोहतरम। हालांकि ऐसा तो नहीं है, अल्लाह ताला तो फरमाते हैं कि आप डायरेक्ट मुझको मुखातब कीजिए, सबके लिए ऐलान है। मगर मेरे मोहतरम उनका जनाब मूसा अलैहिस्सलाम का सहारा लेना, उनको शील बनाना, उनके पीछे से छुप कर सवालात करना मेरे मोहतरम, ये सबसे बड़ी दलालत थे कि ये अंदर इनके दिल साफ नहीं हैं। जो साफ इंसान होता है मेरे मोहतरम वो सामने आता है ना, वो हर बात क्लियर करता है। मगर यहां सहारा लेना जनाबी मूसा कि आप पूछ के बताइए, आप खुद ही पूछ लीजिए ना, आप पूछ लीजिए। मगर ये दलालत थी उनकी नफसियात की मेरे मोहतरम, जो बीमार नफसियात हैं और नाफरमान नफसियात हैं, बताऊंगा आपको वो किस तरीके से। ठीक, इसने कहा गया, अब जवाब आया, ठीक अल्लाह ताला ने जवाब दिया। काला जनाब मूसा फरमा रहे, अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नहु, बेशक अल्लाह ताला, यकूल अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इन्नहा बेशक वो, बकरतोन ऐसी गाय है, ला फारिदुन वला बिक्रुन, ला फारिदुन, ठीक, फारिदुन मेरे मोहतरम ये इसका रूट वर्ड है फाराबा, वो इससे फर्ज निकला है। मगर फर्ज का असल मतलब होता है मेरे मोहतरम किसी पे बोझ डालना, किसी जानवर पर बोझ डालना जिसकी वजह से वो कमजोर होती चली जाती है जी। तो फर्ज का मतलब है ना तो वो इंतहाई हद तक कमजोर है, बाद में अरबी जुबान में इसको इस्तेमाल किया जाए लगा वही जानवरों के लिए, गाय के लिए, ऊंट के लिए जी, कि इन्नहा फारिद, सारत फारिदन, यानी ये फारिद हो गई है, यानी अब ये इंतहाई कमजोर हो गई, अब इस पे बोझ नहीं डाला जा सकता, ना लादा जा सकता है, न इससे मेहनत कराई जा सकती है, एक सर्टेन एज। तो कुरान ने बता दिया, फरमाया गया कि साहब ना तो ये इंतहाई कमजोर है, उसी से निकला फर्ज, फर्ज माना कर्रा, करार देना जी, जिससे कुरान में फर्ज अलैक अल-कुरान, तो ये ना जिम्मेदारी डाल देना हम पर, जिम्मेदारी तो फर्ज क्या है, जो लाइबिलिटी हम पे डाली गई वो फर्ज कहलाती है। मगर असर रूट वर्ड वही है कि जानवर पर ऐसा कुछ लादा जाए जिसकी वजह से वो कमजोर हो जाए, बरा ठीक। अब वला बिक्रुन, बिक्रुन का रूट वर्ड है बाकारा, बाकारा, और बकरा का मतलब है मेरे मोहतरम हुआ अव्वलु शैई, वो चीज के
बुनियाद को या चीज की शुरू की चीज को बिक्र कहते हैं मेरे मोहतरम। फिर आप कह सकते हैं बक्कर फिल अमल, काम में जल्दी करी। क्या मतलब बक्कर फिल अमल? सबसे पहले उन्होंने उस काम को किया। आप कहते हैं बक्कर फिल मजी, आने में तबकीर करी। तो क्या मतलब सबसे पहले वही आए। बक्कर फिल खुरूज, निकलने में तबकीर करी। क्या मतलब सबसे पहले वही निकले। ये बाद में इस्तेमाल हुआ। और फिर इसके बाद मेरे मोहतरम जी हाजी बाकूरतुल बाकूरतुल ज़ैत जी, ये तेल का बाकूरा है। क्या मतलब पहला जब उसका जब ऑयल निकाला गया है तो सबसे पहला जो ऑयल निकला है वो ये है। तो अव्वल शय को बिक्र कहते हैं मेरे मोहतरम। तो क्या इशारा मिल गया मानवी लिहाज से कि साहब ना तो ये बूढ़ी है कमजोर है और ना ये बिल्कुल जवान है ताकतवर, ना ऐसे नहीं है, शुरू भी नहीं है, ना ताकतवर भी नहीं है जी, ना इंतहाई हद तक बूढ़ी और कमजोर है, ना इंतहा तक ताकतवर और मजबूत है, ये दोनों नहीं है जी। अगर देखा जाए मेरे मोहतरम तो बात तो मुकम्मल हो गई थी जी, बात मुकम्मल हो गई थी। मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने और आसानियां फरमाई उनके लिए जी। कैसे मेरे मोहतरम तलाश करते इसको, ला फारिदुन वला बिक्र, ये तो दो अलग स्कीम हो गई ना मेरे मोहतरम। हाँ, न इंतहाई कमजोर और ज़ईफ और न इंतहाई ताकतवर और मजबूत, दो एक्सट्रीम शक्ल है। इसलिए जरूरी था मेरे मोहतरम ऐसा मुबारक लफ्ज लाया जाए। आसानिक ने फरमाया अवानुन बैन ज़ालिक, अवानुन। अब अवान क्या है मेरे मोहतरम? आन का मतलब है साअदा, वही मुआवनत करना, उसी से निकला है ताउन, सब यही रूट है तफाला का, रूट वर्ड यही है आन, और असल में ये आवाना है, आवाना जी, आवाना बिमाना साअदा। ठीक, तो आउनुन ये मजदर है, आउनुन ये मजदर है। अब आवानुन क्या है? फ़ालुन, ये इस्मुल मजदर है मेरे मोहतरम। और जब इस्मुल मजदर आ गया तो उसका मतलब बदल गया। आवानुन दरमियानी कैफियत। बाद में अरबी जुबान में आवानुन को इस्तेमाल किया जाने लगा दरमियान के लिए जी, जो दरमियान हो उम्र के लिहाज से, इंसानों के लिए भी आने लगा, चौपायों के लिए भी, सब के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। तो दरमियानी हैसियत है बैन ज़ालिक, बैन बिटवीन ज़ालिक। ज़ालिक क्यों कहा मेरे मोहतरम? ज़ालिकुमा होना चाहिए था ना जी, दो चीज़ें हैं ना, ज़ालिक फारिदुन व ज़ालिक बिखरुन, दो अलग अलग हैं। तो बैन ज़ालिकुमा होना चाहिए, उसूली बात है ना। जब आप दो की बात कर रहे हैं तो आप कहेंगे नहीं दरमियान है दोनों का, तो बैन ज़ालिकुमा होना चाहिए था। आप समझ गए जी, अवानुन बैन ज़ालिकुमा, उन दोनों के दरमियान की कैफियत या कंडीशन। मगर ज़ालिका इस्तेमाल किया, ज़ालिकुमा नहीं किया मेरे मोहतरम। क्यों? इशारा मिल गया मेरे मोहतरम। किस बात का इशारा? बाज दफा जब दोनों कैफियतें मारूफ हों मेरे मोहतरम, तो एक पे इक्तफा करना ये अरबी जुबान का ज़ाबिता है,
ऐसा कहा जा सकता है। तो जो नहीं था, आप कहें अवान बैन ज़ालिकुमा, अवान बैन ज़ालिक यानी बैन ज़ालिक अल अम्र। कुछ लोगों ने कहा कि ज़ालिका से मुराद अमर है, वो मुआमला जिस पे गुफ्तगू की जा रही है, या फिर दूसरे इसकी तवजीह जो अरबी जुबान में होती है बाकायदा, कि आप दो की जगह एक इसमें इशारा इस्तेमाल करें काफी हो जाता है। ठीक, अब यहां रुकेंगे मेरे मोहतरम, ये बताने के लिए आपको कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने खबर के हवाले से, मेरे मोहतरम जी खबर के हवाले से भी वही ज़ाबिता है। अगर खबर, अगर मुब्तदा मुअन्नस होगी तो खबर भी मुअन्नस होगी, मारूफ बात है जी जी। जो सिवत मौसूफ का, सिवत मौसूफ में जो पाबंदी है वो मुब्तदा और खबर में भी है मेरे मोहतरम जी जी। तो होने चाहिए इन्नहा बकरतोन फारिदा ला फारिदतोन वला बिक्रोन अवानतोन। अगर अगर इसको हम खबर ले रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तब भी मेरे मोहतरम इन्नहा, हा तो मुब्तदा मुअन्नस है साहब जी। तो फिर यहां आना चाहिए था जी, यहां मुअन्नस आना चाहिए था, मगर मेरे मोहतरम ये बताया है आपको अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने बाज दफा अपने जी ये जो कवानीन हैं अरबी लुगत के मेरे मोहतरम, इसमें तब्दीली की है सियाक व सबाक के लिहाज से। तो यहां बकरतुन ला फारिदुन हो गया, क्यों मेरे मोहतरम क्यों? इसने बकरतुन का इस्मुल जिन्स है बकरुन, बकरुन। तो यहां बेसिकली अल्लाह ताला बताना चाह रहे हैं कि हम इस्मुल जिन्स की बात कर रहे हैं ना, अब एक खास गाय की बात नहीं हो रही, बल्कि बकरुन जिसे आप कहते हैं शजरुन, शजरुन मुफरद है शजरतुन, मगर शजरुन ये इस्मुल जिन्स है जो आम है, जो एक के लिए भी जी मुअन्नस मुजक्कर सब के लिए इस्तेमाल होता है मेरे मोहतरम। तो यहां अल्लाह ताला ने यहां जो इशारा दिया ला फारिदुन वला बिक्रुन अवानुन, ये दर हकीकत खबर हैं इस्मुल जिन्स के, बकरा के नहीं है। क्यों? इसने अब जो तलाश किया जा रहा है कि ना वो जी कमजोर हो, ना कमजोर हो, ना बिल्कुल जी, और ना इंतहाई मजबूत हो, ये किसकी बात हो रही है? कोई गैर मुअय्यन गाय, अवानुन दरमियान, ये भी गैर मुअय्यन गाय की बात हो रही है इस्मुल जिन्स के मेरे मोहतरम। तभी अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने इस्मुल जिन्स में आप इस्तेमाल कर सकते हैं मुजक्कर का सीगा, खबर की शक्ल में या सिफत की शक्ल में, दोनों में आ सकता है मेरे मोहतरम। देखा आपने कितनी बड़ी बात है, वहां बकरतुन वो मुअय्यन थी, मगर जब अब निकले हैं तलाश करने, जब निकलेंगे अब वो गैर मुअय्यन हो गई, ये इस्मुल जिन्स आ गया। अब आप जाइए तलाश करिए, इसने वहां उसके लिए बकरुन इस्मुल जिन्स की खबर को लाया गया है मेरे मोहतरम। बहरहाल ये कुरान की अजमत है कि अल्लाह ताला ने किस तरीके से किस बात को बयान फरमाया है। ठीक, आपने लिया था तुफाहन है ना, फेसबुक में मा हाजा, आपने कहा था हाजा तुफाहन, फिर आपने कहा था तुफाहु लजीजुन। ये देखिए अतुफाहु ये क्या है, ये इस्मुल जिन्स है, तभी आप कह रहे हैं तुफाहु लजीजुन, सिफत जो है मुजक्कर आ रही है। जबकि अगर आप कहिए तुफाहतुन तो तुफाहतुन लजीजतुन, तुफाह मुफरद है मुअन्नस, तो लजीजतुन हो जाता, मगर तुफाह मुजक्कर है इस्मुल जिन्स,
तो इस मुलजिंस की सिफत जो है वो मुजक्कर आती है, तभी यहां फारिदुन बिकरुन अवानुन जी। और ये देखे जालिका भी, ये तमाम जो है ये जा रहे हैं इस्मुल जिन्स के लिए, ठीक है। तो बकरतुन जी ये खबर है, और उसके बाद इसको हम इस्मुल जिन्स के शक्ल में लेके जाएंगे सियाक सबा के तकाजे के लिए, ठीक। उसके बाद मेरे मोहतरम देखिए अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, फ़फ़अलू, बस आप कर गुजरिए। इफ़अलू फ़ेल अमर है, सो ये ज़ेन इस्तेनाफ है ज़ेन जी, आप कर गुजरें, इफ़अलू कर गुजरिए। मा जो तुमरून, जो आप लोगों को हुक्म दिया जा चुका है या दिया जा रहा है, पहले दे दिया ना इज़बहू बकरा आयत नंबर 67 में दे दिया गया था, इसलिए रिमाइंडर दिया जा रहा कि साहब ये हुक्म आपको दिया जा चुका है, तभी अपने मजहूल लाया गया, दिया जा रहा है नहीं, दिया जा चुका है। तो मरून आपको ये हुक्म दिए, आप ये हुक्म दिए जा चुके हो जी, मजहूल का सीगा। अमारा या अमरु फेल मुदारे है, और तमरु ये फेल मुदारे मालूम, और तुमरु आपको हुक्म दिया जा चुका, तो मरून जमा का सीगा आ गया, रिमाइंडर दे दिया गया जी। यही नहीं फरमाया कि बस आप कर गुजरो, अब आपको फिर दोबारा हुक्म दिया जा रहा है, नहीं, फरमाया जा रहा है आप कर गुजरिए, जो आपको हुक्म दिया जा चुका है, आप हुक्म दी जा चुके हैं पहले ही आयत नंबर 67 में, उस पर अमल कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए। ये देखिए मेरे मोहतरम क्या अंदाज तखातुब है अल्लाह ताला का जी। अभी और बहुत सारी बातें आएंगी इंशाअल्लाह ताला जी, क्या इत्तिफाक करेंगे इस बात पर, ये शायद नहीं, अभी आगे सिलसिला चलेगा मेरे मोहतरम, और कौम की तरफ से सवाल पे सवाल आते चले जाएंगे मेरे मोहतरम, उसका रीजन बताएंगे। याद रखिए मनफी नफसियात, नाफरमान नफसियात का मिजाज, घबराइए नहीं, आगियो करना, बहस मुबाहसा करना, आगियो करना, ये मिजाज है, शुरू वहीं से होता है इबलीस से। अल्लाह ताला ने फरमाया क्यों सजदा नहीं किया जबकि मैंने आपको हुक्म दिया था, इसके बजाय मेरे मातम एक्सक्यूज करता, क्या कह रहा है, अना खैरुम मिन्हु, मैं तो बेहतर हूं इससे, खलक्तनी मिन नारिन व खलक्तहु मिन तीन, आपने मुझे आग से बनाया है और इसको मिट्टी से बनाया। आगियो करने का मिजाज मेरे मोहतरम, बहस मुबाहसा करने का मिजाज, जदलो जिदाल का मिजाज अल्लाह ताला को हरगिज पसंद नहीं है ना। अल्लाह ताला बता रहे हैं इस वाक़े का मकसद यही है, भी आप देखेंगे मेरे मोहतरम किस तरीके से आगियो करते चले जाएंगे, रुकेंगे नहीं जी, एक और फिर सवाल फिर सवाल, और फिर बताऊंगा आपके मोहतरम इंशाअल्लाह मजीद तफसील के साथ कि अल्लाह ताला का क्या रद्द अमल रहा जी। वो सवाल पे सवाल करते करते चले जा रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने कभी भी नापसंदीदगी का इजहार नहीं फरमाया, नहीं कहा चुप रहो बस जो कहा जा रहा है सुन लो, नहीं, वो सवाल करते रहे अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल अरहमुर राहिमीन, जवाब दिए चले जा रहे हैं उनको, जो सवाल कर रहे हैं उनको जवाब दिया जा रहा है, इंतहाई बुरदुबारी के साथ
कोई नाजेबा लफ्ज नहीं, कोई कोई नाजेबा जज्बा भी नहीं कि नापसंदीदगी हो रही हो, माज़ल्लाह अल्लाह ताला उकता गए हों, परेशान हो रहे हों, कह रहे हैं क्या अजीब, अऊज़ु बिल्लाह, नथिंग लाइक दैट मेरे मोहतरम। यही समझना है मेरे मोहतरम, यही इस मुबारक वाकई का बुनियादी पैगाम है जिसके हमें बहुत अशद ज़रूरत है जी। इंशा ताला इसको मज़ीद हम तफसीर में बयान करेंगे, बस यहाँ रुकते हैं इंशा ताला, आइंदे इसको मुकम्मल करें।